हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो गाइस आज फिर से लेके आया और एक नया वीडियो। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ्लिपकार्ट और अमेज़न में। मतलब हम ऑनलाइन में मतलब जैसे हम बाय करते हैं ना दोस्तों, कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड के बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। तो दोस्तों जो भी भाई नया देख रहे हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक शेयर करो और वीडियो को लास्ट तक देखते रहो। तो दोस्तों आइए हम शुरू करते हैं गेमिंग कीबोर्ड देखते हैं आज की वीडियो में। तो हम पहले ही गूगल में सर्च करेंगे गेमिंग कीबोर्ड। हम दो तीन चार प्लेटफॉर्म में देखेंगे, जैसे गूगल हो गया, उसके बाद मतलब गूगल में तो ऐसा नहीं कि गूगल ही आपको कीबोर्ड सेल करता है, ऐसा नहीं है कि गूगल में ना बहुत सारे प्लेटफॉर्म मिलता है, जैसे फ्लिपकार्ट, अमेज़न, उसके बाद भी बहुत सारे मीशो वगैरह भी है। तो आइए पहले हम देख लेते हैं गूगल में सर्च करते कि गेमिंग कीबोर्ड कौन सी कीबोर्ड मतलब हमें अच्छा लगता है और प्राइस कितना है, ब्रांड कौन सा है, वो हम आज सारे आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। गेमिंग कीबोर्ड के बारे में, कौन सा कीबोर्ड हमें लेना है, नहीं लेना है, क्या करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहो। आइए हम अभी सर्च करेंगे गेमिंग कीबोर्ड। गेमिंग कीबोर्ड तो दोस्तों जैसे कि हमने फ्लिपकार्ट में सर्च किया गेमिंग कीबोर्ड, तो हमारे पास अभी बहुत सारे ऑप्शन आ गया, बहुत सारे कीबोर्ड भी आ गया। तो आइए हम एक एक करके देख लेते हैं कौन सा प्रोडक्ट अच्छा है, कौन सा प्रोडक्ट हमें बाय करना है और हमारे पास अभी कौन सा जो गेमिंग कीबोर्ड अवेलेबल है वो भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो आइए पहले जैसे हमने सर्च कर लिया गूगल में, तो वहाँ पर जैसे शो कर रहा है ये फोनटेक का कीबोर्ड फ्लिपकार्ट में आपको 460 रुपये में मिल जाएगा। यहाँ पर जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड के साथ एक माउस है, उसका प्राइस 1100 रुपये है। ये भी शायद गेमिंग कीबोर्ड, लेकिन ये थोड़ा जो मुझे ठीक नहीं लग रहा है। अमेजोन बेसिक बैकलिट गेमिंग कीबोर्ड एलईडी भी है इसमें। मतलब गेमिंग कीबोर्ड में तो दोस्तों आप लोगों को एलईडी तो देखने ही मिल जाएगा, देखने को ही, ऐसा कोई बात नहीं है। आरजीबी लाइट तो आपको मिल ही जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। जैसे पहले वाला हमें आया शो कर रहा है यहाँ पे 460 रुपये का, इसी को देख लेते हैं हम। तो जैसे कि हमने यहाँ पे ओपन किया फ्लिपकार्ट में, अब ये आया है 460 रुपये का गेमिंग कीबोर्ड। तो देखते हैं इसका प्राइस वगैरह और कोई डिस्काउंट वगैरह भी हो सकता है। हाँ भाई, डिस्काउंट भी हो जाएगा। अगर आप लोग क्रेडिट कार्ड से बाय करोगे इसको तो आपको 23 रुपीज़ आपको वहाँ पे डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। और ये जो प्रोडक्ट है फोनटेक का कीबोर्ड है, ब्रांड भी अच्छा ही है। इसका रेटिंग है 3.9 रेटिंग, मतलब सेल तो बहुत सारे हुआ है। मतलब आइए देख लेते हैं इसका क्या क्या है इसमें। वायर्ड कीबोर्ड, ऐसा नहीं क्या ये माउस जैसे कि ब्लूटूथ कीबोर्ड होता है ना, वायर की वगैरह भी, तो ये ऐसा नहीं है, इसके साथ वायर भी होगा जो आपको सीपीयू में आपको लगाना होगा। इधर देखो दोस्तों, कीबोर्ड तो ठीक है दोस्तों। और प्राइस में मतलब 450 रुपये के अंदर ही आपको ये वाला कीबोर्ड मिलेगा। सॉफ्ट की, 1 ईयर लिमिटेड वारंटी, इंजॉय योर गेमिंग एक्सपीरियंस। फोनटेक ब्रांड का नाम है फोनटेक। इंटरफेस, ओआरटी, यूएसबी, साइज स्टैंडर्ड, सब कुछ ठीक ही है। आइए देखते हैं इसका अभी रिव्यू करते हैं, इसका फ़ोटो वगैरह भी देख लेते हैं, जो भी भाई ने लेने के बाद फ़ोटो अपलोड किया फ्लिपकार्ट में। इधर देखो दोस्तों, ये वाला कीबोर्ड का अभी आरजीबी लाइट भी देखो। वैल्यू फॉर मनी, आई फुल सेटिस्फाइड विद द अमाउंट ऑफ मनी आई विल पे फॉर द प्रोडक्ट। ठीक है दोस्तों, मतलब ऐसा नहीं भाई कि हमने ये 450 रुपये का कीबोर्ड लिया उसके बाद काम वगैरह नहीं करता है, ऐसा नहीं है। हम अभी आपको फ्लिपकार्ट में कस्टमर का रिव्यू ही दिखा रहा है। तो मुझे तो जैसे कि पता है कि इससे सस्ता आपको शायद ये आरजीबी वाला गेमिंग कीबोर्ड नहीं मिलेगा कहीं पे भी। तो आइए और भी देखता है। अभी अभी फ्लिपकार्ट में हम देख रहे हैं, फ्लिपकार्ट में भी अभी बहुत सारे प्रोडक्ट है। तो ये वाला तो देख ही लिया दोस्तों। ये और एक अभी हम फ्लिपकार्ट में गेमिंग पीसी मतलब गेमिंग कीबोर्ड सर्च करके लो टू हाई करेंगे, देखते हैं अभी वही वाला
फॉन्टक का कीबोर्ड आता है कि मतलब उससे भी सस्ता है कोई गेमिंग कीबोर्ड, तो देख लेते हैं गेमिंग कीबोर्ड। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, अभी अगर आप प्राइस थोड़ा और ज़्यादा करोगे तो आपको शायद तो और भी अच्छा मिल जाएगा। तो आइए देख लेते हैं दोस्तों। अभी हमारे पास जो कीबोर्ड है ना, ये वाला कीबोर्ड है अभी हमारे पास अवेलेबल, फॉन्टक का वायलेट कीबोर्ड, सेम टू सेम अभी आप लोगों को हम दिखा भी सकते हैं। सेम सेम भाई, एलईडी लाइट भी है इसमें हमारी वाला। हमने शायद 600 के अंदर लिया है, वो भी अमेज़न में लिया था। तो आइए अभी हम, जैसे कि हमने यहाँ पर बहुत सारी कीबोर्ड शो कर रहा है, तो फ्लिपकार्ट में तो मैं अभी आपको जो रिकमेंड करने वाला हूँ दोस्तों, हमने जो पहले वाला देखा है फॉन्टक का 460 रुपये का, वही वाला मुझे अच्छा लगा है। और भी बहुत सारे हैं लेकिन आपको इसके लिए थोड़ा प्राइस ज़्यादा लगेगा। तो आइए अभी हम यहाँ पर अमेज़न में देखेंगे गेमिंग कीबोर्ड, सर्च करके देख लेते हैं कितने सस्ते में मिलता है हमें गेमिंग कीबोर्ड। फ्लिपकार्ट में अच्छा है कि आपको फ्लिपकार्ट में लेना है कि अमेज़न में, मतलब कहाँ पे आपको सस्ता और बेस्ट प्रोडक्ट मिलेगा, वही आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। जैसे कि हमने ये वाला देखा था पहले ही गूगल में जब सर्च किया था, 1100 के अंदर आपको कीबोर्ड, उसके साथ आपको एक माउस भी मिल जाएगा। तो दोस्तों हमने जैसे अमेज़न में सर्च किया है गेमिंग कीबोर्ड, तो यहाँ पे हमारे सामने बहुत सारे 2000, 1000, 1800 रुपये का, 1800, 300 रुपये का भी ये गेमिंग कीबोर्ड है। यहाँ पे 600 रुपये का, 750 रुपये का, ये जेब्रोनिक्स का है, ये 1700, 1800 रुपये का है दोस्तों। तो आइए हम किसी एक प्रोडक्ट को चूज़ करते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। तो आइए देख लेते हैं। तो जो भी भाई वीडियो को नया देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारे साथ जुड़े रहो, ऐसे आपको हर दिन नया नया इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने को मिलेगा। दोस्तों हमने जैसे अमेज़न में सर्च किया तो यहाँ पर ये वाला कीबोर्ड हमें जैसे कि सस्ते में मिल रहा है, जियोनिक्स का ये है कीबोर्ड। वायर केबल, मतलब केबल है इसमें, कोई ब्लूटूथ वगैरह नहीं है, तो आपको वायर से काम चलाना होगा। तो इसमें भी RGB लाइट है, मल्टी कलर है। इसका प्राइस तो दोस्तों हमने देख ही लिया, 399 का, मतलब 700 रुपये आपको इसके लिए आपको खर्चा करना होगा। ये इसके फ़ोटो वगैरह भी देख लेते हैं, नहीं तो देखिए भाई कोई अगर फ़ोटो अपलोड किया है कोई कस्टमर ने, तो देखो दोस्तों यहाँ पर एक भाई ने फ़ोटो अपलोड किया है, देखते हैं इसका मतलब क्या। अभी मतलब इन्होंने लिया हो यहाँ पर, फिर अमेज़न से बाई कर लिया होगा। तो देखते क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, द कीबोर्ड लुक रियली स्टाइलिश विथ कलरफुल बैकलाइट, विच इज़ वेरी नाइस एट नाइट की, फील गुड व्हील टाइपिंग। दोस्तों कीबोर्ड मतलब जो भाई ने अभी यहाँ पर जो रिव्यू दिया है वो तो इतना अच्छा है कि बोल ही नहीं सकते भाई, कोई दिक्कत नहीं है इस कीबोर्ड में। इधर देखो दोस्तों, यही वाला कीबोर्ड है, आपको सिर्फ इसके लिए 400 रुपये खर्चा करना होगा। मतलब सब कुछ की वगैरह भी सब कुछ ठीक है, RGB लाइट भी है। ये देखते हैं भाई ने क्या कहा है इसमें भी। द कीबोर्ड लुक भाई सेम, मतलब ये हर्षित भाई ने ये यहाँ पर रिव्यू दिया है, तो भाई को एक हम लाइक कर लेते हैं जो रिव्यू किया है। यहाँ पे भी हाँ लाइक हो गया। हर्षित भाई ने ये वाला कीबोर्ड लिया है अमेज़न से शायद। देखो दोस्तों ये वाला कीबोर्ड है, जियोनिक्स का है ये। ब्रांड भी ठीक है दोस्तों, ऐसा नहीं कि ब्रांड मतलब कोई दिक्कत होगा बाद में, ऐसा नहीं है, ब्रांड भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप ये वाला ले सकते हो, सिर्फ 700 रुपये के अंदर आपको RGB लाइट के साथ आ गया है कीबोर्ड। और हमने जो अभी हम दोस्तों बात यह है कि हमने लोएस्ट प्राइस देखा है यहाँ पे,
इससे सस्ता शायद आपको 8 GB वाला मिल जाएगा, लेकिन ऐसा मतलब इतने अच्छा ब्रांड और ये कीबोर्ड भी बहुत सारे हैं। मतलब भाई लेने के बाद में कुछ जो रिव्यू किया है उसके बारे में हम बोल रहे हैं। तो अगर आप लोगों को दोस्तों अगर लोएस्ट प्राइस में कीबोर्ड लेना है तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा फ्लिपकार्ट, अमेज़न, 2-3 प्लेटफॉर्म में जाके सर्च करो जो लोएस्ट प्राइस और आपको बेस्ट लगे वही वाला ले लो। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करो और हमारे साथ जुड़े रहो। ऐसे ही आपको हर दिन नया नया इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। थैंक यू। कल फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।